નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ માં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયો ની અંદર આપણે ધોરણ પાંચ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ ત્રણ જેનું નામ છે નન્હા મુન્હા રાહી હું આ પાઠના સ્વ અધ્યયન પછી કે જે ભાગ બે ની અંદર આપણને પાઠ આપેલો છે તેના સોલ્યુશન વિશે જોવાના છીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તમારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિડીયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને બિલ નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી આગળના નવા વિડીયો પણ આપણે મળતા રહે વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાં જઈ અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસ્ટીડી એકથી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલમાં ઇન્સ્ટોલ કરો જે તમે શરૂ કરશો તો તમને આ પ્રકારે જોવા મળશે જેમાં સ્વ અધ્યયન પોથી અંદર તમને ધોરણ બતાવશે ધોરણ પસંદ કરશો એટલે વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે તમે પાઠનું નામ બતાવશો જેમાં તમે વિડિયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડિયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે કાશા રાખું છું અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂરથી ડાઉનલોડ કરજો મિત્રો જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે પીડીએફ પણ જોઈ શકશો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ પાઠ 3 નન્હા મન્હા રાહી હું प्रश्न एक है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए जिसमें पहला प्रश्न धूप में पसीना बहाने से क्या होगा उत्तर धूप में पसीना बहाने से खेत फसल से लहलहा उठेंगे दूसरा प्रश्न दुनिया की आंखों का तारा कौन बनेगा तो नन्हा मुन्ना राही दुनिया की आंखों का तारा बनेगा तीसरा प्रश्न नन्हा राही सबको क्या सिखाएगा उत्तर नन्हा राही सबको प्यार से व्यवहार करना सिखाएगा चौथा नन्हा राही दुनिया में क्या गिरने नहीं देगा तो नन्हा राही दुनिया में बम नहीं गिरने देगा पांचवा देश का सिपाही कौन है तो देश का सिपाही नन्हा मुन्ना राही है छठा प्रश्न नन्हा राही रास्ते पर कैसे चलेगा तो नन्हा राही रास्ते पर निडर होकर सीना तान कर चलेगा प्रश्न दो निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए जिसमें पहला प्रश्न अगर तुम सिपाही होते तो क्या करते उत्तर यदि मैं सिपाही होता तो संकट के समय अपने प्राण भी देता देश की सरहदों की रक्षा करता किसी भी मुसीबत पर राष्ट्र का द्रोह न करता दूसरा प्रश्न ऐसा कार्य बताओ जो तुम देश सेवा के लिए करना चाहते हो तो मैं किसी से झगड़ा या गाली गलौज नहीं करूंगा मैं कूड़ेदान में ही कूड़ा डालूंगा मैं पानी की बचत करूंगा मैं बिजली की बचत करूंगा मैं अच्छी तरह पढ़ाई करूंगा अगला प्रश्न एक घायल सैनिक लड़ते लड़ते घायल हो गया तो वह क्या सोचता होगा तो घायल सैनिक सोचता होगा कि यदि मैं घायल ना होता तो अपनी आखिरी प्रश्न हम अपने ध्वज को तिरंगा क्यों कहते हैं इसके रंगों का अर्थ बताइए तो हम अपने राष्ट्र ध्वज को तिरंगा कहते हैं क्योंकि इसमें तीन रंग है केसरिया सफेद और हरा केसरिया रंग वीरता और बलिदान का प्रतीक है सफेद रंग शांति का प्रतीक है और हरा रंग समृद्धि और हरियाली का प्रतीक है प्रश्न निम्नलिखित पात्र देश की सेवा कैसे करते हैं लिखिए जिसमें पहला है किसान तो किसान बड़ी कड़ी मेहनत करके अनाज पैदा करता है जिससे हम सबको खाना मिलता है किसान हम सबका अन्नदाता है दूसरा है शिक्षक तो शिक्षक बच्चों को पढ़ाकर आने वाली पीढ़ियों को शिक्षित करके उन्हें अच्छा नागरिक बनाकर देश की सेवा करते हैं तीसरा है, है कलाकार, तो कलाकार अपनी कला से हमारे देश के लोगों का मनोरंजन करते हैं वह उनकी कला को देश विदेश में प्रसिद्ध करके अपने देश का नाम रोशन करते हैं चौथा है खिलाड़ी तो खिलाड़ी अपने खेल में उत्कृष्ट प्रदर्शन करके अपने देश का नाम रोशन कर सकते हैं उसके बाद प्रश्न तीन, नन्हा मन्ना राही हूँ गीत पढ़कर बताओ कि क्या होगा जब पहला बच्चा धूप में पसीना बहाएगा तब खेत फसल से लह लहा उठेंगे दूसरा दुनिया में कहीं बम नहीं गिरेंगे तब नन्हा राही सबको प्यार का चलन सिखाएगा और अपने देश को शांति की नगरी बनाएगा तीसरा बच्चा मंजिल से पहले कभी दम नहीं लेगा तब वह अपने कदम को आगे ही आगे बढ़ाएगा और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के बाद दम लेगा चौथा धरती पर पापी जन्म नहीं लेंगे तब देश में नन्हा ही शांति बनाए रखना चाहता है प्रश्न तीन का बोलो मेरे संग जय हिंद जय हिंद यह एक नारा है जो हम कई अवसरों पर बोलते हैं सोचो और बताओ पहला आपने यह नारा किन किन अवसरों पर बोला है तो यह नारा हम राष्ट्रीय पर्व पर सामाजिक कार्यक्रम के अवसर पर चुनाव प्रचार के दौरान नेता अपने भाषणों में पाठशाला में राष्ट्रगीत की समाप्ति के बाद हम यह नारा बोलते हैं इस नारे के अलावा आप कौन कौन से नारे लगाते हैं तो इस नारे के अलावा जय जवान जय किसान आजादी अमर रहो वंदे मातरम इंकलाब जिंदाबाद आराम हराम है आधी रोटी खाएंगे देश को बचाएंगे ऐसे नारे लगाते हैं प्रश्न तीन अ निम्नलिखित शब्दों के विरोधी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें पहला नीचा विरोधी होगा ऊंचा वाक्य चूहे का कद नीचा और हाथी का कद ऊंचा होता है दूसरा दाया तो विरोधी होगा बाया वाक्य मनोज के दाएं हाथ में चोट लगी है बाया हाथ सलामत है तीसरा धरती का होगा आकाश तो धरती पर मनुष्य बसते हैं आकाश में सितारे होते हैं चौथा छोटा बड़ा तो छोटा बच्चा बदमाश था बड़ा बच्चा होशियार था पांचवा है धूप तो छाव। बच्चे धूप में खेल रहे हैं बुजुर्ग छाव में बैठे हैं। उसके बाद प्रश्न चार निम्नलिखित तो शब्दों के समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें पहला सिपाही का होगा फौजी वाक्य प्रयोग सैनिक हमारे देश की रक्षा करता है तो पर सैनिक सिपाही या फौजी कुछ भी आप लिख सकते हैं दूसरा है रास्ता यानी कि पंथ वाक्य होगा कुछ लोग अपना रास्ता खुद ही तय करते हैं तीसरा है, है मंजिल जिसका अर्थ होगा समानार्थी होगा लक्ष्य वाक्य मुसाफिर मंजिल पर पहुंचकर ही दम लेता है तीसरा धरती जिसका अर्थ होगा धरा वाक्य धरती पर सूरज की किरणों से उजाला होता है पांचवा वतन जिसका समानार्थी है स्वदेश वाक्य हमें हमारे वतन के लिए अच्छे कार्य करने चाहिए प्रश्न पांचवा सही विकल्प चुनकर सही का निशान कीजिए पहला चलन का क्या अर्थ होता है तो चलन का अर्थ है आचरण दूसरा भिन्न अर्थ वाला शब्द कौन सा है जिसका भिन्न अर्थ वाला है सैनिक तीसरा सही विधान चुनिए। सही विधान है लड़के खेल रहे हैं चौथा खाली क्रिकेट खेलते हैं तो खाली में आएगा हम पांचवा गलत शब्द ढूंढिए तो गलत शब्द है बनूगा छठा खाली किताबों में से आपकी किताब कौन सी है तो या इन किताबों में से आपकी किताब कौन सी है निम्नलिखित तो सब भावार्थ से संबंधित पंक्तियां कविता में से ढूंढकर लिखिए जिसमें पहली है नन्हा राही बिना डरे रास्ते पर चलेगा तो पंक्ति होगी रास्ते पर चलूंगा ना डर डर के दूसरा नन्हा राही मंजिल पाए बिना दम नहीं लेगा तो मंजिल से पहले ना लूंगा कहीं दम तीसरा नन्हा राही सबको प्यार, प्यारा बनेगा तो दुनिया की आंखों का तारा बनूंगा चौथा हमारा देश शांति प्रिय है तो शांति की नगरी है मेरा ये वतन प्रश्न सात मातृभाषा में अनुवाद कीजिए पहला भारत मेरा देश है तो भारत मारो देश छे बीजू बच्चा दौड़ रहा है तो बालक दौड़ी रही तीजू, रमेश मेरा मित्र है तो रमेश मारो मित्र छे चौथो सैनिक देश की सेवा करते हैं तो सैनिक देश में सेवा करे पांचमो सूरज पूर्व दिशा में निकलता है तो सूरज पूर्व दिशा माथी निकले छे आठमो प्रश्न उचित शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए जिसमें पहला इस प्रकार होगा मोहन दौड़ रहा है हम बाजार जाता है ચાતા હે નહી જેર થી મિત્રો અહી જાતે હે હો જઈએ ત્રીજુ આપકો ક્યા પસંદ હે ચોથા ઇન કિતાબો મે સે આપકી કિતાબ કонસી હે ઓર પાંચવા વે પઢતે હે તો જેર થી મિત્રો અહી આપડો ધોરણ 5 નું સ્વઅધિન પોથી નો પાઠ 3 નન્હા મુન્હા રાહી હું ના સ્વઅધિન પોથી ના પ્રશ્નો ને તેના જવાબો પૂરા થઈ છે આગળના પાઠના વિડિયો જોવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો તેમજ પીડીએફ જોવા માટે પ્લે સ્ટોરમાંથી અમારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ એસટીડીએફ થી બાર ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલમાં ઇન્સ્ટોલ કરો જેમાં આપને ધોરણ 5 તમામ વિષયના સ્વાધ્યાય સોલ્યુશન સ્વાધ્યાય પુસ્તી સોલ્યુશનના વિડિયો તેમજ પીડીએફ જોવા મળશે જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડિયો અને પીડીએફ પણ જોઈ શકશો ખાસા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો ફરી મળીશું આપણે નવા પાઠ સાથે ત્યાં સુધી આવજો